Hallelujah, thank you, Lord Jesus. Sarabakatu, Radiza Makalida. Hey, Father, I thank you, Lord, in the name of Jesus. Sarana ma swagat karna aaj de is meeting de vich. Sarnu very, very welcome. And mera vishwas ya, tuhadi zindagi aaj is vachan nu sunan to baad ek nave level te tusi jaan wale ha Yeshu Masih de naam de vich. And mera vishwas ya, ਤੁਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਗਲੋਰੀ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਥੈਂਕ ਯੂ ਲਾਰਡ ਜੀਸਸ ਸਭ ਜਣੇ ਇੱਕ ਮਨ ਹੋਵੋ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਚ ਜਾਓ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਆਤਮਾ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਮੰਗੋ ਬੋਲੋ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਜੀ ਇਸ ਮੀਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਗਵਾਈ ਕਰੋ ਐਂਡ ਮੇਰੇ ਲਈ ਬੋਲੋ ਸਭ ਜਣ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਚ ਜਾਓ ਐਂਡ ਮੈਂ ਚਾਹਨਾ ਇਸ ਲਾਈਵ ਸਟ੍ਰੀਮ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਫਰੈਂਡਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਐਂਡ ਇਹ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਚ ਜਾਓ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਜੀ ਮਦਦ ਕਰੋ ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਸਿੱਖਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਣਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਂਡ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬੋਲੋ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਜੀ ਯੈਸ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਮਸੇ ਨੂੰ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਹੋ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਆ ਰਬਾ ਕਾਠਾ ਰਵੀ ਜ਼ਾਇਆ ਯੈਸ ਲਾਰਡ ਜੀਸਸ ਆ ਰਬਾ ਕਾਠਾ ਰਵੀ ਜ਼ਾਇਆ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਨਵੇਂ ਫੇਥ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜੁੜਦੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਵੇਂ ਫੇਥ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਦੇ ਹੋਏ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਫੇਥ ਦੇ ਨਾਲ ਆਏ ਆ ਐਂਡ ਤੁਹਾਡਾ ਫੇਥ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਟੈਸਟੀਮਨੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਤੁਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਸਦਾ ਬੋਲੋ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਸਾਡੇ ਲਈ ਓ ਰਾਖਾ ਛਾਰਾ ਵੀਜ਼ਾ ਵੀ ਲਾਖੋ ਛੇ ਮੇਰੇ ਡੀਜ਼ ਹੈ ਓ ਦਾ ਸੰਭਾਲਦਾ ਹੈ ਯਹੋਵਾ ਕਿ ਖੁਦਾ ਹਮ ਬੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀਜ਼ਾ ਖੋ ਚੋ ਰੋ ਵੀਜ਼ਾ ਵੀ ਲਾਖਾ ਛੇ ਏ ਆ ਡਾਰਾ ਜ਼ੀਦਾ ਵੂਖਾ ਕਿ ਖੁਦਾ सब जन प्रार्थना च आओ गाओ मेरे ना बोलो पवित्र आत्मा जी से तैयार आज यस मुबारक जमीन देवार सुहो बन गए मुबारक खुदा बंदे दे गाओ सब जन मेरे नाल मैं चाहना इनू तुसी शेयर करो बिकॉज कई फ्रेंड्स आ जड़े बाद च मैनू मैसेज कर दिया कि सॉरी सानू पता नहीं लगा तुहाडी तुसी लाइव सीगे असी मिस करता सो मैं इसलिए तुहानू शेयर करन लई कह रहा ताकि उन्हां नू पता लगे जिन्हां नू नहीं पता कि मैं लाइव हाँ ਐਂਡ ਉਹ ਆਪਣੀ ਬਲੈਸਿੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਪਾਣੀ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਥੈਂਕ ਯੂ ਲਾਰਡ ਜੀਸਸ ਬੰਦੇ ਦੇ ਕਦੇ ਮਾਨੂੰ ਨਾਇਮ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਸ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਰ ਆ ਕਿ ਅਟੈਕ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਮੈਨੂੰ ਅਟੈਕ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਮਤਲਬ ਆਈ ਡੋਨਟ ਨੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਅਟੈਕ ਪਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਰ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਧੜ ਤੇ ਕੋਈ ਅਟੈਕ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਟੈਕ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਧੜ ਤੇ ਕੋਈ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਡਰ ਆ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਆਤਮਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਿਲੀਵਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਸ ਡਰ ਤੋਂ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਤਿਆਰ ਆ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਬੋਲੋ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਜੀ ਟੇਕ ਓਵਰ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਜੀ ਇਸ ਡਰ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਥੈਂਕਸ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਬੋਲੋ ਅੱਜ ਐਂਡ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਡਿਲੀਵਰ ਹੋ ਰਹੇ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ
ਦੇਵਾਰਸ ਹੋਵਣਗੇ। ਇੰਸਟਾਗ੍ਰਾਮ ਤੇ ਵੀ ਲਾਈਵ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ। ਯੈਸ ਲਾਰਡ ਮਾਰਾਠੀ ਲਾ ਲਾ ਵੀ ਲਾ ਕੋ ਬ੍ਰਾਡੀ ਜ਼ੰਬਾ ਲੀ ਸਾਠੀ ਰਾ ਫੀ ਲਾ ਖਾਪਾ। इंस्टाग्राम से लाइव हो चुका। yes. जिहड़े नहीं तुहानूं जां जिहड़े जिहड़े फेसबुक जिन्हां कोल नहीं आ जिहड़े इंस्टाग्राम चलांदे आ उहनां नूं दस्सो इंस्टाग्राम ते मैं लाइव आ। यस संभालदा है यहोवा पा खुदा। मैं चाहना अज फोकस अपना प्रभु वल रखो, पवित्र आत्मा वल रखो, क्योंकि अज तुसीं परमेश्वर दे मसीह नूं अपनी जिंदगी च अलग तरीके नाल जंबिश करदे हो देखण वाले आ। In the name of Jesus, मैं prophecy देना तानू right now। हे बाला खाचारा बीजो वेले पे तेरे मजो भिया ना खा। किसे ने मैं देख रहा, तुसी रोटी खाने आ, तुहाडी रोटी तुहाडे मुँह चो तानू लगदा बाहर निकलन लगी, तुहानू भुख भी नहीं लगती, तुहानू लगदा रोटी तुहाडे अंदरों बाहर निकलन वाली आ, बाहर निकलन लगी। परमेश्वर दा आत्मा तुहानू छूरिया एंड तुसी हील हो रहे इस वक्त यीशु दे नाम दे विच। जब तुसी खाना खाओगे अज तो बाद तुहानू लगूगा तुसी खाओगे, परमेश्वर आत्मा तुहानू छूरिया इसे वक्त। हे लारा बाल तुहाडी फूड पाइप नू प्रभु आत्मा छूरिया, तुहानू इदां लगदा कि तुहाडे खाना इत्थे काड़ गया अगे नहीं जांदा, प्रभु आत्मा तुहानू हील कर रहा। राइट नाउ रिसीव करो अपने दी हीलिंग नू राइट नाउ। यस लॉर्ड होड़े पो रहा पर नसल सा देख दे। गाओ सब जन मेरे ना गाओ, परमेश्वर दा आत्मा साडे च मौजूद आ। यस लॉर्ड जीसस प्रभु मैं प्रार्थना करदा जिन्ने लोग मैनू देख रहे हैं प्रभु जी इस वक्त प्रभु जी नेचा दे नाल जुड़े हुए हैं मेरे परमेश्वर, मैं प्रार्थना करदा इन्हां दी लाइफ सेम ना रहे अज इन्हां नू छूओ पवित्र आत्मा जी, इन्हां नू छूओ पवित्र आत्मा जी। अपने हत्थां नू उठाओ जिथे भी तुसीं मेरे नाल जुड़े आ, अपने हत्थां नू उठाओ सब जन अपने हत्थां नू उठाओ जिथे किते भी तुसीं मेरे नाल जुड़े आ। बोलो पवित्र आत्मा जी मैनू छूओ, पवित्र आत्मा जी मैनू छूओ होली स्पिरिट। मैं सेम ना रवा अज तो, मेरी जिंदगी सेम ना रवे, मेरी जिंदगी दे विच तेरा मसा आए, तेरा प्यार तेरी भुख पैदा होवे खुदा। बोलो सब जन प्रार्थना जाओ इस प्रार्थना दे विच बोलो अज। यस लॉर्ड जीसस हर रबा खाठा रबी जा वे लोगो जो जिया जमीर दे वारस हो बने गए प्रभु दा आत्मा नू हील कर रहा है। राइट नाउ रिसीव करो अपने बच्चे दी हीलिंग विश्वास दे नाल, प्रभु दा आत्मा उस बच्चे नू हील कर रहा है। राइट नाउ दिस वेरी मूमेंट इस वक्त परमेश्वर दा आत्मा नू छूरिया हे ला बाखा ठोरो बुजोफिया ना ब्रेजिसा। जे मैं फिर तो तुहानू कहना चाहना जो भी प्रभु दा आत्मा बोलदा रे पा ओ सिस्टर मैसेज आया मेरा मन नहीं करता खाना खाने नू यार देयर यू गो। अज तो बाद सिस्टर नोट कर लो परमेश्वर ने तुहानू हील करता, तुहाडा मन करूगा, तुहाडे अंदर भुख इदां दी भुख लगूगी तुसीं खुद कहोगे कि मैनू मेरा मन करदा मैं रोटी खानी है। हालेलुया इन द नेम ऑफ जीसस मैं तुहानू कह रहा एम बारा खाठारा वीजा आई है। मैं सिस्टर का एक मैसेज देख रहा किसी मैसेज किया तुहाडे कजन सिस्टर का बेटा आ उहदे लीवर प्रॉब्लम है और फीवर है, फीवर की वजह से ब्लीडिंग हो रही है नोज से।
यीशु दे नाम दे विच मैं प्रार्थना करदा इस वक्त राइट नाउ रब्बा लाखा तेरे फेले पेंडरो विजांगा थी सापा। मैं इस वक्त बोलदा पवित्र आत्मा दी फायर नु, पवित्र आत्मा दी हीलिंग नु उस बच्चे दी लाइफ दे उत्ते राइट नाउ। मैं बोलदा यीशु दे नाम दे विच परमेश्वर उस बच्चे नु हील करो पवित्र आत्मा जी। मैं हीलिंग उस बच्चे दा डिक्लेयर करदा, जो भी नोज तो ब्लड निकलता स्टॉप हो जाए राइट देयर इन द नेम ऑफ जीसस। परमेश्वर सिस्टर ने विश्वास के नाल मैसेज किया, इन्हें विश्वास के अनुसार वो बच्चा हील हो चुका। ये मेरा विश्वास है परमेश्वर बच्चा हील हो चुका तेरे नाम की महिमा ली। आमीन हालेलुया। मारा खाचारा वीजा बाकू भैया खारा बोझो रोवे फिर तेरी बात। मैं देख रहा तुसी परमेश्वर तो कोई चीज मांग रहे हैं, कोई व्हीकल परमेश्वर तो बहुत देर का व्हीकल मांग रहे हैं। मैं तुम्हें कहना चाहना प्रभु आत्मा कह रहा सही अपनी लाइफ को सही करो परमेश्वर के नाल। व्हीकल का कहना मतलब कोई बाइक हो सकती, कार हो सकती, कुछ भी हो सकता। अपनी लाइफ को परमेश्वर के नाल सही करो। मैं देख रहा परमेश्वर तुम्हें ब्लैस करने वाला यीशु के नाम के। हालेलुया फादर आई थैंक यू। रिम बैठे रे वीजा। मैं किसी देख रहा तुहाडा चांदी का कुछ सीगा, चांदी का सिल्वर का गुआच गया, यीशु के नाम के मैं तुम्हें कहना चाहना तुम्हें लभण वाला गुमिया हुई चीज़ा तुम्हारे लभण वाली यीशु मसीह के नाम के। भावें ताड़ा सोना, भावें ताड़ी चांदी, भावें ताड़ी कोई चीज़ कुछ भी गुआचा, कोई पेपर कुछ भी गुआचा, वो लभो वाला यीशु मसीह के नाम च मैं प्रोफेसी दिना तुम्हें रिसीव करो एंड तुम गुआई के नाल वापस आने वाले यीशु मसीह के नाम के। लाख अठा रबी सा तेरी हलाली में भरता रहूं, गाओ सब जन, तेरी हजूरी में चलता रहूं, तेरे जलाली में बढ़ता रहूं। मैं किसे देख रहा तुहाडे हड्डियां दे उत्ते, हड्डियां दे विच तुहानू इदां लगदा तुहाडियां हड्डियां खोर रही, तुहानू लगदा तुहाडियां हड्डियां खोर रही, परमेश्वर का आत्मा तुहानू हील कर रहा। हाला बोझे रेखे वीजा माखा चीरा, तुहाडियां हड्डियां दे विच दर्द रहिंदी, हड्डियां दे विच प्रभु का आत्मा हील कर रहा तुहानू। ओ यस प्रभु आत्मा शूर्य बहुत जबरदस्त तरीके दे नाल सॉन्ग आ रहा पाकरू, मतलब इदा यही नहीं गा कि परमेश्वर आत्मा साढ़े जो मौजूद नहीं है। हालेलुया ना रबी चो रोवीला। एक मैसेज आया किसी का, कहते मेरा चांदी का कड़ा गुम हो गया, थे ही गो प्रभु आत्मा ने बोलिया तुसी लभूगे, लभूगा तुहानू ये यीशु दे सामर्थी नाम दे विच। मैं तुहानू कह रहा हालेलुया फादर आई थैंक यू। मैं गल कहना चाहना, मैं फिर कह रहा, मैं यही नहीं कहता पवित्र आत्मा आ कि पवित्र आत्मा साढ़े च मौजूद नहीं है, साढ़े च मौजूद आ। ये कह रहे हैं कि पवित्र आत्मा जी जंबिश करो, पवित्र आत्मा जी छुओ, बोलो सब जन बोलो पवित्र आत्मा जी आन का मतलब पवित्र आत्मा ही साढ़े जंबिश करो, साढ़े उत्ते अलोक अलो करो पवित्र आत्मा, बोलो पवित्र आत्मा जी असं अलो करते हैं, असं तुम अलो करते साड़ी जिंदगी काम करे, असं तुम अलो करते हैं साड़ी जिंदगी के उत्ते जंबिश करो, बोलो मेरे ना। मैं देख रहा तुहानू नींद नहीं आती, तुसी सोच रहे कि तुहानू नींद दीआं गोलियां शायद खानियां चाहीदियां, प्रभु दा आत्मा तुहानू डिलीवर कर रहा, तुहानू कोई लोड़ नहीं नींद दी गोली खाण दी, यू आर डिलीवर्ड। तुहानू नींद आऊगी, मिठी नींद आऊगी यीशु मसीह दे नाम दे विच। हालेलुया रब्बा लाखा तेरा वीला मौजूदा बिया ए खाठी रोबो रो वीडा ब्रानी जा। ब्रदर सुखदेव तुसी प्रार्थना, तुसी मैसेज कीता किसी दा पेट फुल जांदा, मैं प्रार्थना करदा यीशु दे नाम दे विच प्रभु दा आत्मा उहनू हील करे। इस वक्त हीलिंग मैं डिक्लेयर कर दूँगा पेट के उत्ते, स्वेलिंग मैं कमांड करता राइट नाउ लीव द नेम ऑफ जीसस। हालेलुया तेरे जलाल में। मैं देख रहा प्रभु दा आत्मा कह रहा मैं तुम्हें सरप्राइज देने वाला, प्रभु दा आत्मा तुम्हें सरप्राइज देने वाला यीशु के नाम के। रिसीव इट राइट नाउ, तू सरप्राइज देखने वाले अपनी जिंदगी के। हालेलुया रब आखा चा भी मेरा
Hallelujah. Yes, Lord Jesus. बोलो पवित्र आत्मा जी साडी जिंदगी ते जंबिश करो। बोलो पवित्र आत्मा जी सानू छुओ, साडी जिंदगी ते जंबिश करो पवित्र आत्मा। यस लॉर्ड, मैं किसी नूं देख रहा, तुहाडे दिल ते दर्द हुंदी आ, तुहाडे दिल ते दर्द हुंदी कई वारी दिल दे उत्ते। प्रभु दा आत्मा तुहानू हील कर रहा, दिल दी दर्द खत्म हो रही तुहाडी बॉडी चो राइट नाउ। ए लाबा राखी चो, मैं किसी नूं देख रहा, तुहाडी फैमिली दे विच किसी नूं बहुत गुस्सा आउंदा, उहनां चीजां भन्नणियां स्टार्ट कर दिंदे। इवन इस हाल तक गुस्सा आता कि चीजा भन्नणियां स्टार्ट कर देंगे। प्रभु का आत्मा डिलीवर कर रहा, जे कोई रिसीव कर रहे हैं इस डिलीवरेंस नूं, तां ओ स्पिरिट तुहाडी फैमिली चो निकल चुकी है राइट नाउ, जा चुकी है यीशु मसीह दे नाम दे विच। तुहाडे स्टमक नूं प्रभु का आत्मा छू रहा, एक भैन प्रभु तुहाडे स्टमक नूं, तुहाडे पेट नूं छू रहा इस वक्त। अपनी हीलिंग नूं रिसीव करो। हालेलुया रब्बा लाखा चोरा वीजा मेठे रे वीजा। बोलो सब जन, बोलो बोलो राखा चीजा वेले पे जरो वीजा ना रेबे। मैं किसी नूं देख रहा, एक भैन नूं कि तुहाडे कोल इन्ने, तुहाडे घर दी हालत गरीबी दी आ, तुहाडी गरीबी दी हालत इन्नी आ कि तुहाडे कोल खाने, खाना खाण दे लई, लियाउण दे लई भी पैसे नहीं हैगे। मैं प्रार्थना कर रहा, परमेश्वर तुहाडे लई लोकां नूं भेज रहा, तुहाडे लई ब्लैसिंग्स आ रही यीशु दे नाम दे विच। प्रभु दा आत्मा तुहानूं कह रहा, मेरी भैन फिक्र नहीं करनी, प्रभु दा आत्मा कह रहा मैं हमेशा तेरे नाल आ, बस मेरे ते विश्वास रख, मेरे ते विश्वास रखो, मैं तुहाडे नाल आ हमेशा। All you have to do is just have faith. That's all you gotta do. हे ला बाकोटा रा वीजा दी रा विया। मेरे जलाल में बड़े तार ब्रदर सिमरन दा मैसेज है कि मेनु डर लगदा, मैं डर दी स्पिरिट नु तुहाडी जिंदगी च कमांड करदा, लीव राइट नाउ। हालेलुया रब्बा काचीजा। गाओ सब जन, हाथी उठा के मैं दिल से कहूं, व्हाट जॉय रब्बा लासा काचारा विला करो। गुलशन मसीह का मैसेज आया कि मेरे लिए प्रेयर करो, मेरा IAS ऑफिसर का एग्जाम है 7 अगस्त को, मैं तुम्हारे लिए प्रार्थना करदा। परमेश्वर के डिवाइन फेवर को अपनी जिंदगी देखोगे, परमेश्वर की ग्लोरी को अपनी जिंदगी देखोगे, एंड बेस्ट मार्क्स के साथ आ रहे हो यीशु मसीह की महिमा लिए। विश्वास के साथ रिसीव करो। हालेलुया, यस लॉर्ड। सिस्टर अरविंद का मैसेज है कि जो मैं प्रेयर करती हूँ मैं नींद आती। सिस्टर तुसी उठ के तुर फिर के प्रेयर कर सकते हैं, अपने रूम च जाओ, डोर लॉक करो, उठ के तुर फिर सकते हो, तुहानू नींद आती है। खापा चीरो पीला बाजीरा विजन मेरे चीरा मेरा मुझसे कहो। किसी कोई तुम मैं पहली बार देख रहे हैं एंड तुम प्रभु च नहीं हाँ, एंड तुम प्रभु के अगेंस्ट हाँ, एंड तुहाडे बांह दे विच दर्द आ। प्रभु दा आत्मा कह रहा तुहाडे बांह दे विच दर्द आ। तुसी पहली बार मैं देख रहे हैं एंड तुसी प्रभु के अगेंस्ट हाँ, तुसी परमेश्वर के वल नहीं हाँ, तुसी यीशु मसीह के नाम के खिलाफ हाँ। प्रेमी का आत्मा तुहानू छू रहा, तुहाडे बांह दे विच दर्द आ। प्रभु का आत्मा तुहानू इस वक्त छू रहा। हाला बी खा चो राफी ला ब्रे जो जम्बी डो वी डी शा खा ची राफिया खा रा चो जम्बी डा फ्रिया। मैं प्रार्थना करदा, इत्थे मैसेज आया कि इहदा ब्रदर दा कि उन्होंने बेटी के पैर च बहुत तकलीफ आ,
ब्रदर मान साहब तुसी मैसेज किया कि मेरी चांदी गुआची, मैं प्रभु आत्मा ने जो बोलिया रिसीव करो, लभूगी, तुसी लभोगे, तुहानू लभूगी, इन द नेम ऑफ जीसस मैं तुहानू कह रहा, जस्ट हैव फेथ, दैट्स ऑल यू नीड, रब अच्छा, रब ही लो। सिस्टर रविंद्र कौर तां प्रार्थना की बच्ची के पैर तकलीफ है, मैं इस वक्त प्रार्थना करना आत्मा च छूना उस बच्ची, मैं हीलिंग बोलता उस बच्ची के पैरों उत्ते राइट नाउ, मैं बोलता बी हील इन द नेम ऑफ जीसस। सिस्टर अपनी बच्ची लिए रिसीव करो, वो हील हो चुकी है, ईस्ट मसीह के नाम दे विच मैं कह रहा इस वक्त वो हील हो चुकी है, राइट नाउ, राइट दिस मूमेंट, चेक करो दे पैर नू, शी इज हील, हर रा पाखा थी रो वी लाजा मारे खाचो रा वी ला ब्रदीजा रे बाजो रो वी ला प्रतीजा मिना मिना जो को रो वी ला। सिस्टर रजनी तुहाडे, मैं मैसेज पढ़िया कि तुहाडे पेट च रसोली आई, मांस वाली रसोली आई यूट्रस विच, मैं आत्मा च तुहानू छूना, मैं रसोली नू कमाड़ करदा, कम आउट इन द नेम ऑफ जीसस राइट नाउ, रिसीव करो, तुसी हील्ड हो चुके यीशु मसीह दे नाम, ऐ रसोली मेरी आवाज नू सुन, मैं यीशु मसीह दा दास हुंदे नाते बोला कम आउट इन द नेम ऑफ जीसस। आरा पाखा थी रा विलो रो विलो रो विला रा बेखे फ्रे चीजा, सब जन गाओ केटो रा वीजा रेम बाची रो वीजो बेटी रा विला काफरी रे फ्रे चीजा, रूजी समझा पवित्र बना तेरी सेवा मैं करा। मैं किसी नु देख रहा, ताड़ी शॉप आ, ताड़ी शॉप घट चलती आ, सब्जियां दी जां कोई करियाने दी शॉप इदां दा कुछ हैगा, ताड़ी घट चलती आ, प्रभु दा आत्मा तुहानू, प्रभु दा आत्मा कह रहा अपने लिए टेंथ कढ़ो, टेंथ तुसी जे कढ़ भी रहे अपने लिए बेस्ट बेस्ट बीज नु कढ़ो, स्पैशल बीज नु कढ़ो, तुसी इदां वधन वाले आ, इदां ताड़ी, मैं कह रहा ताड़ा बिजनेस इदां मैनीफोल्ड होने वाला, इदां मल्टीप्लाई होने वाला, तुसी देख के हैरान रहने वाले यीशु मसीह दे नाम दे विच। गाओ सब जन, विच मैनू तू ज्योति बनाया, खाबा दीवा लजीला हालेलुया, खाबा ची रोवी लासाया हालेलुया। सब जन गाओ, दे चलाया है वो मेरा दिल घबराया है। मैं देख रहा तुहाडे थोड़े के दिनों तो अखां दे विच एलर्जी आ, तुहानू अखां दे विच प्रॉब्लम आ, पर मेरा आत्मा तुहानू छूरिया, तुहानू डिलीवर कर रहा, हील कर रहा, तुहाडी अखां दे विच प्रॉब्लम आ थोड़े के दिनों तो, प्रभु दा आत्मा तुहानू छूरिया, तुहानू हील कर रहा राइट नाउ, receive your healing in the name of Jesus. Abba loka tira vila rumba tira batna dur hataya khara diza vilo patiza vila yes sare ude batna dur hataya। sister aman toda message hai ki mainu bahut mainu cold ya jaldi ho janda bachpan to, apne sir te hath rakho sister aman sahota, apne sir te hath rakho, ईशु के नाम दे विच मैं हीलिंग नू बोलदा ब्रदर पिता, ईशु के नाम दे विच मैं इस सिस्टर नू हील करदा आत्मा दे विच, मैं छूना एलर्जी नू बॉडी जो कमांड करदा कम आउट राइट नाउ इन द नेम ऑफ जीसस। मैं बोलदा जो भी शरीर च वीकनेस आ जिहदे करके जल्दी कोल्ड हो जांदा निकले इन्हां दी बॉडी राइट नाउ, खापा चीजा ब्रो पा लीसा, प्रभु दे लहू नू मैं लाना राइट नाउ, इन द यू आर हील्ड माय सिस्टर इन द नेम ऑफ जीसस, यू आर हील्ड ठीक है, वचन परमेश्वर की कहता उन्होंने जिंदगी काम होंगे, फॉर एग्जाम्पल मैं प्रेयर की उस प्रेयर एक्ट करना काम करना तुहाडा काम आ, तुसी चेक करो, तुसी अपने आप नूं देखो, अपने आप नूं बोलो कि परमेश्वर मेरे लिए प्रेयर हुई आ, मैनू तू हील करता, तू मैनू डिलीवर करता, अपने लिए बोलो, अपने लिए बोलना कमांड करना डिक्लेयर करना स्टार्ट करो, परमेश्वर ने तुहानू हील करता, ए मैन हालेलुया या
खरा जीजो वाला पे जेरे विजो नो हालेलुया बारा जोरा भी खपाचीरा विजो ना खपाचीरा रे यीशु मैं तेरे फजल ले जी खरा था ना बजुंडा विला बजीरा विजो ना नुजाम तेरा यस लॉर्ड जीसस फजल में नू रोज चलावे सुबह शाम तेरा धन्यवाद करा हालेलुया मखा चारा पिज्जा मरो जो जो मवी लखा पचुजिया हालेलुया मैं इस एक मिनट लिख चाहना मैं चाहना सारे नू एक मिनट लिख प्रार्थना करो अपने अखा नू बंद करो कोई प्रेयर रिक्वेस्ट ना पाओ प्रभु नू कहो पवित्र आत्मा जी असी तुहाडी मर्जी नू अपनी जिंदगी च मांगदे आ पवित्र आत्मा जी असी चाहने आ असी तुहाडी मर्जी नू अपनी जिंदगी च देखिए बोलो सब जन जब तुसी अपने बोल रहे अपने सिरां दे उत्ते हाथ रखो अपने सिर दे उत्ते हाथ रखो एंड बोलो पवित्र आत्मा जी मेरी जिंदगी दे विच तुहाडी मर्जी पूरी होवे मैसेज मैसेज लिखना तुहाडी इच्छा पर बोलो अपने मुँह दे उत्तों कि परमेश्वर पवित्र आत्मा जी मेरे जीवन दे विच अपनी मर्जी नू पूरा करो मैं तैयार हाँ तुहाडे लई तुहाडे कम्मां दे लई तुहाडी महिमा दे लई रब आखा चा राफी लमो रो बेडे जाफीरा हे मेठे रो मोसो मोखा फ्राची जाया ली सांबा चीजो खारा डीजा लो बिला किसे दा मैसेज आया नुचिका आन लग पेंदिया रखा चीजो बिला रा बिला रोफी शिका आन लग पेंदिया ओके सिस्टर मोनिका यू आर हील्ड इन द नेम ऑफ जीसस अपने सिर पे हाथ रखो एंड अपनी हीलिंग नु रिसीव करो इन द नेम ऑफ जीसस जो भी तानू शिका आंदी आज तो बाद नहीं आओगियां रिसीव करो हीलिंग नु यीशु मसीह दे नाम दे विच हालेलुया रब अल्लाह का चारा वी लंगरो जीसस वी खंबा चीजो ए किसका सपना मैसेज है कि मैं ब्रो सपनों के द्वारा डेविल मेरी होलीनेस को लो करना चाहता है बैड ड्रीम आते हैं एक कोई गल तुहानू करन दी लोड़ आ इह तुहाडा शरीर आ इह तुहाडी बॉडी आ जिहदे करके तुसी बॉडी दे विचों अपने आत्मा दे विच तुसी अग्गे नहीं वध पाने तुहाडी बॉडी जिहड़ी तुहानू पिछे खिंचदी आ जिहड़े सपने आंदे आ तुहाडी बॉडी दे करके तुहाडा इदां हुंदा अपनी बॉडी नू अज तों बाद अपने सबजेक्शन च लै के आओ अपनी कमांड करो डिकलेयर करो कि मैनू कंट्रोल च लियाना अपनी बॉडी नू कमांड करो कि मैनू कंट्रोल च लियाना यीशु मसीह दे नाम च एंड अज तों बाद ओह जिहड़ियां चीज़ां तुसी वीडियोज़ कुछ भी देखते हैं गलत कोई चीज़ तुहानू लगती ना देखो परमेश्वर का आत्मा तुहानू हील कर चुका डिलीवर कर चुका यीशु मसीह के नाम दे विच हालेलुया खेरो जो जो भी ला रहा सिस्टर का मैसेज आया मनजीत मेरे पापा जी की करियाना शॉप उनकी शॉप पे कम सेल हो रही है आई रिसीव प्रॉफेसी फॉर शॉप इन द नेम या इट इज डन उन्होंने कहो अपना टेंथ कढ़ो स्पैशल बीज कढ़ो द मोमेंट उन्होंने सोचना कि मैं स्पेशल बीज करना काम चलना स्टार्ट इन द नेम ऑफ जीसस गॉड इज स्पीकिंग फॉर यू राइट नाउ हियर हे रखा थी जाबिला मैं आया तेरे को मैं आराम पाया बोलो वादा पूरा कर यीशु लेके तू जा या सापा खाचा रबीलो राम बैठे रे बिला सांबा प्रार्थना जो एक मिनट बोलो पवित्र आत्मा जी इन देरो बोचो बुरा का चीज आ वी लो ब्रेडी जा का चीज आ वी ला मरो जोजिया एंगा चारा पी लो ब्रेडी जो मसी रा बाखा चीज आ वी ना मरा जी ना रा वी ला रा बा ए आकाशा ला पी लो पाचे रा वी ला रो पी लो मरो जीजो माखा फिना सा सिस्टर आए रानी मेरे पेट आई थिंक पट तो ही लिखिया जो भी प्रॉब्लम आई शुद ना दे विच मैं हीलिंग नू बोलदा राइट नाउ रिसीव हीलिंग Act upon it, receive healing in the name of Jesus. Sambakota Ravilaze. Hey, La Ratizova. My Pratna Gana Machana. Ekmeli Pratna Jau Bolo Pitratma ji Sitayara to the Vachanu Sonan Dele, Sikhan Dele. Jovi Sadali to see Bolan Valia Pitratma ji. A Sitayara and Sada Vishwasya, Sadi life same ni Ravi. Esnu Sonan Toba, Sikhan Toba, Sadi Zindagi same ni Ranvali. Bolo Savjan Pratna Jau. Ek do Mendel Dele, Pratna Jau, Priakanu Bandagoro Bolo Pitratma ji. See, ready. ਤੁਹਾਡੇ ਵਚਨ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਦੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡੇ ਵਚਨ ਨੂੰ ਸਿੱਖਣ ਦੇ ਲਈ ਯਿਸੂ ਮਸੀਹ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਰੱਬ ਆਖਾ ਚਾ ਰਾਫੀ ਲਗੋ ਜੋਏ ਹੇ ਰਾਮਾ ਕਾਤੀ ਰੋ ਫੇਮ ਬੇਟੇ ਰਾਬੀ ਜ਼ਾਵੀਆ ਲੋ ਸ਼ੇਖੇ ਚਾ ਹੇ ਰਾਮਾ ਕਾ ਤੋਂ ਬਰੇ ਫੇਨ ਨੋ ਪ੍ਰੋਟੋਜ਼ੀ ਲਾ ਵੀਲਾ
थायरॉयड जा रहा है, बॉडी चो थायरॉयड निकल के जा रहा है इस वक्त, हर राम माखी चे रो विजोम लो रो फीला छे बा अम्रा खाचा राम माखी ब्रो टोमर विजो लो ब्रो जोजिया ई लो वजम बाका पाका माखा प्रजीजे वेले पीना सुम बरचा। मैं प्रार्थना कर रहा पिता यीशु दे नाम दे विच, मैं प्रार्थना कर रहा जिन्ने जुड़े आ इन्हां दे मनां नूं दिलां नूं छूओ पिता परमेश्वर, इन्हां नूं तैयार करो परमेश्वर ताकि तेरे वचन नूं सुन सकण, तेरे वचन की गहराई नूं समझ सकण मेरे पिता परमेश्वर, अज सीख सकण कि तेरा वचन इन्हां नूं की कहण जा रहा मेरे परमेश्वर, कि किद्दां ये अपनी जिंदगी दे विच अगे वध सकदे आ, किद्दां अपनी जिंदगी दे विच परमेश्वर तेरे बेस्ट कम्मां नूं तेरे कम्मां नूं अपनी जिंदगी देख सकदे आ। खुदा मैं प्रार्थना करदा इन्हां नूं ब्लेस करदा आत्मा जिहदे मन ते दिलां नूं खोलो ये सीख सकण तेरी महिमा लई, यीशु मसीह दे नाम च इस प्रार्थना नूं असीं मंगदे आ। Amen, hallelujah, amen, amen, and amen. In the name of Jesus, Father, I thank you. Alla kuta rabiza fino protoze vele peredezaka. Thank you, Lord Jesus, hallelujah, rabi la kunda rafi. Ek minute li pratna jao, bolo pavitra atma ji, assi tayyar haan. Sikhan de layi, jo tusi sade layi bolan ja rahe haan, assi ready haan. Rambo rakha tira vilo pradize. Bolo pavitra atma ji, we are ready, Holy Spirit, we are ready. Yes. Hey, hallelujah. Father, I thank you. Father, I thank you. Father, I thank you. Dhanyawad Yeshu. Thank you, Pudra Atma. Thank you, Pudra Atma. Ek sister da message aaya, Mahi Gill. भाई को बेबी बॉय मिला आपकी प्रेयर से, प्रभु दे नाम नु सारी महिमा मिले, गॉड इज गुड, ग्लोरी टू द नेम ऑफ द जीसस क्राइस्ट, हालेलुया हालेलुया, ग्लोरी टू द नेम ऑफ जीसस, थैंक यू जीसस, हालेलुया। प्रार्थना जाओ, बोलो पवित्र आत्मा जी से तैयार है, थैंक यू पवित्र आत्मा, थैंक यू पवित्र आत्मा, हालेलुया फादर आई थैंक यू, Father, I thank you. Yeshu Masih de naam ch assi prarthna nu mangde haan. Amen. Amen. Hallelujah. Father, I thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Main tuhanu gal karna chahna, tuhadi distraction ya koi cheez tuhade aase paase pai aa. Main chahna put it away, tenu side te rakh do. Theek hai, kahe cheez na distract nahi hona, kyunki jo vachan hi sikhan wale aa, ede naal tuhadi zindagi badlan wali aa. ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖਣ ਵਾਲੇ ਆ, ਕਿਉਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰਦੇ ਕਿਉਂ ਅਸੀਂ ਸਫਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਉਂਦੇ, ਕਈ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜਾਣ ਅਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦੇ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਲਾਨ ਬੀ ਨੂੰ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ। ਪਲਾਨ ਬੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਮਾਈ ਪਲਾਨ ਏ, ਕਿ ਓਕੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮੈਂ ਇਹ ਕੰਮ ਨੂੰ ਕਰਨਾ, ਜੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕੀਤੀ ਪ੍ਰਭੂ ਕੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਠੀਕ ਆ, ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਦੈਨ ਆਈ ਹੈਵ ਪਲਾਨ ਬੀ, ਕਿ ਓਕੇ ਲਾਰਡ ਆਈ ਹੈਵ ਪਲਾਨ ਬੀ, ਆਮ ਗਨਾ ਟੇਕ ਦਿਸ। ओके सो ए आप अच्छे गल करने वाले हाँ कि प्लैन बी क्यों असं जिंदगी रखते हैं, एंड वो प्लैन बी सा ब्लैसिंग रुकावट का कारण बनता, वो करके साथ ब्लैसिंग असं नहीं लै पाने अपनी जिंदगी दे। हालेलुया, सो लैस गो, एंड मैं चाहना जे तू देख आसे पास रौला पै रहा, गो इन टू यूर रूम, अपने रूम च जाओ, तो एंड मेरा विश्वास आ तुम ब्लैस होने वाले यीशु मसीह के नाम के। आमीन, हालेलुया फादर आई थैंक यू जीसस। ओके लैस गो, सब तो पहला मैं तुम्हें वचन पढ़ना चाहना जो कि यह आ कि असं पढ़ा गई यरेमयाह दे विच जिरमिया, तुसी मेरा खोल सकते हैं यरेमयाह चैप्टर नंबर 29 और वर्स नंबर 12, यरेमयाह उसका चैप्टर नंबर 29 उसकी आयत नंबर 12, लेट्स गो एंड रीड इट। की लिखा, देन यू विल कॉल अपॉन मी एंड आई विल लिसन टू यू, कहिंदा परमेश्वर दा वचन की कहिंदा, कहिंदा तू मेरे नाम ते मैनू पुकारूंगा ते मैं तेरी अपकार नू प्रेयर नू प्रार्थना नू सुनूंगा। हालेलुया, सो मोस्ट ऑफ मैं एक तां आयत क्यों शेयर की थी? कि इथों अपन पता लगे कि वैन वी कॉल, असी जो परमेश्वर के नाँ ते उन्हों पुकारदे आ साडी प्रार्थनावां नू सुनदा। मैं इसलिए शेयर कर रहा, एंड नाल ही मैं तुहानू एक गल ऐड करना चाहना कि असी अपने प्लैन बी नू कदी अगे नहीं रखना कि परमेश्वर मैं प्रार्थना की मेरा काम नहीं होया, शायद तेरी आप मर्जी है, लैट्स गो एंड मैं ये काम नू करदा। हालेलुया, समझ रहे? एंड मैं लास्ट टाइम भी शेयर किया सीगा लास्ट मीटिंग दे विच, कई बारी आप जो प्रार्थना करते हैं आप कह दें, देखो एक सही रीजन भी आ जो ये प्रेयर करते हैं कि परमेश्वर जे तेरी मर्जी है ये काम हो, जे तेरी मर्जी नहीं है तो काम बंद हो जाए, इतने अगे जावे ही ना, मतलब जड़ा मैं ये काम
ਜੋ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਜੇ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਤਾਂ ਯੂ نو ਮੇਰੇ ਲਈ ਰਸਤੇ ਖੋਲਣ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਹੋਵੇ ਹੀ ਨਾ ਬਟ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਤਾਂ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਨਾ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਆ ਕਿ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਤੁਸੀਂ ਵਚਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੋਵੋ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਚਨ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੇਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਵੋ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚੋ ਉਹ ਕੰਮ ਤੁਹਾਡੀ ਨਾ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰਨ ਦੇ ਕਰਕੇ ਰੁਕ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੁੜ ਕੇ ਇਹ ਕਹੋ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸੀਨ ਸਿਨੈਰੀਓ ਦੇਖੇ ਆ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਐਂਡ ਦੈਨ ਦੇ ਸਟਾਰਟ ਸੇਇੰਗ ਓਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਆ ਸ਼ਾਇਦ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨੋ ਅਸੀਂ ਖੁਦ ਆਪਣੀ ਰੁਕਾਵਟ ਦਾ ਕਾਰਨ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਕਦੋਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪਲਾਨ ਬੀ ਨੂੰ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਬੀ ਵੈਰੀ ਵੈਰੀ ਕੇਅਰਫੁਲ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਰਦੇ ਆ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋ ਇੱਥੇ ਵਚਨ 'ਚ ਕੀ ਪੜਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਉਦੋਂ ਉਹ ਮੇਰੇ ਨਾਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣਗੇ ਪੁਕਾਰਨਗੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੁਕਾਰ ਨੂੰ ਸੁਣੂੰਗਾ ਸੋ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਸਟੱਡੀ ਨੂੰ ਸਟਾਰਟ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਦਿਨ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰੋ ਤਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰੋ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਤੁਸੀਂ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠਦੇ ਆ ਐਂਡ ਪ੍ਰੇ ਬੋਲੋ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਜੀ ਅੱਜ ਮੈਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਮੇਰਾ ਦਿਨ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੰਦਾ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰੋ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜੋ ਮੈਂ ਕੰਮ ਨੂੰ ਕਰਾਂ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਬਲੈਸ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿਸ ਕੰਮ ਨੂੰ ਮੈਂ ਹੱਥ ਪਾਵਾਂ ਉਹ ਪ੍ਰੋਸਪਰ ਹੋਵੇ ਉਹ ਪੂਰਾ ਹੋਵੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਕਤ ਆਵੇ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਸੋ ਨਾਓ ਯੂ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਕਰਕੇ ਦੱਸੋ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਦੈਟ ਯੂ ਗਾਇਜ਼ ਆਰ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕਹਾਉਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਐਂਡ ਮੈਂ ਗ੍ਰੀਕ ਵਰਡਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖਣ ਵਾਲਾ ਟ੍ਰਾਂਸਲੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਜਿੱਥੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖਣ ਵਾਲੇ ਆ ਕਿ ਇੱਕ ਇੱਕ ਵਰਡ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਆ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕੀ ਭੇਦ ਆ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਲੈਟਸ ਗੋ ਪ੍ਰੋਵਰਬਸ ਖੋਲੋ ਮੇਰਾ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਵਰਬਸ ਚੈਪਟਰ ਨੰਬਰ 16 ਉਹਦੀ ਵਰਸ ਨੰਬਰ 3 ਕਹਾਉਤਾਂ 16 ਚੈਪਟਰ ਉਹਦੀ 3 ਨੰਬਰ ਆਇਆ ਥੈਂਕ ਯੂ ਲਾਰਡ ਜੀਸਸ ਕਹਾਉਤਾਂ ਚੈਪਟਰ ਨੰਬਰ 16 ਉਹਦੀ ਆਇਤ ਨੰਬਰ 3 ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਖੋਲ ਸਕਦੇ ਆ ਓਕੇ ਇਹਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਹਾਉਤਾਂ ਨੂੰ ਹਿੰਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨੀਤੀ ਵਚਨ 16 ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀਸਸ ਆ ਰਾਮਾ ਕਾਠੀ ਰੋ ਵੀਜ਼ਾ ਨਾ ਫਿਰ ਤੇ ਜਈਆ ਚੈਪਟਰ ਨੰਬਰ 16 ਵਰਸ ਨੰਬਰ 3 ਕਹਿੰਦਾ ਤੋ ਜੋ ਕੁਝ ਤੁਮ ਯਹੋਵਾ ਕੋ ਸੰਪਤੀ ਕਰਤਾ ਹੈ ਤੇਰੀ ਸਾਰੀ ਯੋਜਨਾ ਸਫਲ ਹੋਊਗੀ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਜੋ ਕੁਝ ਆਪਣਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਪਲਾਨ ਸਫਲ ਹੁੰਦੇ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਉਹ ਪਲਾਨ ਬੀ ਰੱਖ ਕੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਜੋ ਕੁਝ ਉਹ ਕਰਦਾ ਉਹ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਦਿੰਦਾ ਉਹਦੇ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਪੂਰੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵਚਨ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਦਾ ਪਰ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਫੋਕਸ ਇੱਥੇ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਇੰਗਲਿਸ਼ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਕਹਿੰਦਾ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਲਿਖਿਆ ਕਮਿਟ ਯੋਰ ਵਰਕਸ ਟੂ ਯਹਵੇ ਐਂਡ ਯੋਰ ਥਾਟਸ ਵਿਲ ਬੀ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ਡ ਕਹਿੰਦਾ ਆਪਣੇ ਸੋਚਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਪਲਾਨਸ ਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕਰੂਗਾ ਓਕੇ ਉੱਥੇ ਵਰਡ ਆਉਂਦਾ ਕਮਿਟ ਕਮਿਟ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਯੂਨਾਨੀ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਦਿਓ ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਗਲਾਲ GALAL ਗਲਾਲ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਟੂ ਰੋਲ ਅਵੇ ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਇੱਕ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਆ ਹਨਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਇਹ ਮੇਰਾ ਪਲਾਨ ਆ ਮੈਂ ਸਟਾਰਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਹਨੂੰ ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਹੈ ਇੱਧਰ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਕੀ ਕੀਤਾ ਰੋਲ ਅਵੇ ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਹੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਿਹਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਓਕੇ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਮਾਈ ਪਲਾਨ ਦੁਬਾਰਾ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਮਿਟ ਮਤਲਬ ਰੋਲ ਅਵੇ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਅਵੇ ਕਰ ਦੇਣਾ ਦੇ ਦੇਣਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਮਿਟ ਗਲਾਲ ਵਰਡ ਦਾ ਮਤਲਬ ਰੋਲ ਅਵੇ ਸੋ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਰੋਲ ਅਵੇ ਕਰਦਾ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਿਸ ਬਿਲੋਂਗਸ ਟੂ ਯੂ ਨਾਓ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਦਿੰਦਾ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਟੈਸਟੀਮਨੀ ਵੀ ਆਏ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਮੇਰੀ ਕਾਰ 'ਚ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਫਿਕਸ ਕਰਾਈ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਮਕੈਨਿਕ ਤੋਂ ਗਿਆ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਮਕੈਨਿਕ ਤੋਂ ਗਿਆ ਐਂਡ ਦੈਨ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰਦਾ ਪਵਿੱਤਰ ਪਰਮੇਸ਼ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਵਾਈ ਆਰ ਯੂ ਸੋ ਵਰਿਡ ਗਿਵ ਇਟ ਟੂ ਮੀ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਆਈਲ ਡੂ ਇਟ ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਆਈ ਰੋਲਡ ਅਵੇ ਟੂ ਦ ਲੋਰਡ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਵੱਲ ਨੂੰ ਰੋਲ ਕਰਤਾ ਵਟ ਹੈਪਨ ਉਸੇ ਦਿਨ ਮੇਰੀ ਕਾਰ ਫਿਕਸ ਹੋ ਗਈ ਉਸੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਗਿਆ ਕਿਸੇ ਮਕੈਨਿਕ ਤੋਂ ਉਸੇ ਦਿਨ ਮੇਰੀ ਕਾਰ ਫਿਕਸ ਹੋ ਗਈ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਮੈਂ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਮਕੈਨਿਕ ਤੋਂ ਜਾਵਾਂ ਕਦੀ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਜਾਵਾਂ ਸੋ ਵਟ ਹੈਪਨ ਮੈਂ ਕੀ ਕੀਤਾ ਕਮਿਟ ਕੀਤਾ ਰੋਲ ਅਵੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਰਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਕਰਕੇ ਦੱਸੋ ਦੈਟ ਯੂ ਗਾਇਜ਼ ਆਰ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਹਾਲੇਲੂਇਆ ਰੱਬਾ ਕਾਥੀਰਾ ਓਕੇ ਅੱਗੇ ਵਰਡ ਆਉਂਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਮਿਟ ਟੂ ਯਹਵੇ ਯੋ ਵਰਕਸ ਯਹਵੇ ਮਤਲਬ ਯਹੋਵਾ ਕਹਿੰਦਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇ ਉੱਥੇ ਯੋ ਵਰਕਸ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹਦਾ
यूनानी भाषा च वर्ड आंदा मासे, मासे एम ए ए एस ई एच मासे, ओदा मतलब डीड वर्क्स लेबर बिजनेस अचीवमेंट प्रोडक्ट, मतलब तेरे कम्मा दे विच की आ गया, तुहाडा बिजनेस आ गया, तुहाडी कोई चीज आ गई, तुहाडे प्लान्स आ गए, तुहाडे थॉट्स आ गए, तुहाडियां अचीवमेंट्स, कहना मतलब अपने कम्मा नू, अपनी चीजा नू, बिजनेस नू, हर एक चीज नू किनू कंट्रोल अवे कर दे परमेश्वर नू। सो सी व्हाट हैपन, कई वारी असीं अपनियां सोचां दे नाल, अपनी ताकत दे नाल चीजां करन दी कोशिश करदे एंड नथिंग हैपन्स एंड आपे बैठे हैं लॉर्ड व्हाई इज नॉट हैपनिंग, बिकॉज़ तुसीं खुद अपनी सोच दे नाल करन दी कोशिश कर रहे हो। जदों तुसीं करना लेट होली स्पिरिट डू इट, कहो पवित्र आत्मा जी आई गिव इट टू यू, आई रोल इट अवे, मैं तुहाडे वल्लों रोल करदा, डू इट, आई गिव इट टू यू, हालेलुया। सो यू गाइस अंडरस्टैंड, अगे वधाना पढ़न वाला अगे की लिखा, एंड योर थॉट्स, थॉट्स द वर्ड आंदा उत्थे मतलब माखा शबा, एम ए सी एच ए माखा, एस एच ए बी एच ए माखा शबा, उत्थे वर्ड आंदा थॉट्स दा, ओदा मतलब प्लान पर्पस, अपने कम्मा नू, अपने प्लान नू, अपने पर्पस नू। फॉर एग्जाम्पल माई प्लान इज कि मैं बिजनेस खोलना, मेरा मैं सोचता मैं बिजनेस खोलना एंड मैं किनू दे रहा, परमेश्वर नू दे रहा कि परमेश्वर आई गिव इट टू यू, मेरा काम यह आ तू मैं दसना आ कि मैं किदा किदा कम्मा नू करना, यू जस्ट टैल मी आई विल पुट थिंग्स टूगैदर। फॉर एग्जाम्पल प्रभु ने तुहानू देतियां चीजा, प्रभु ने तुहानू चीजा देतियां, ओके सारी खिलरियां पईया, तुहाडा काम की आ पुटिंग इट टूगैदर एंड दैट्स व्हाट यू मीन बाय लिसनिंग टू द होली स्पिरिट, दा मतलब कि पवित्र आत्मा नू सुनना, ओ अपने प्लान नू परमेश्वर दे अगे रखना कि पवित्र आत्मा जी तुसी साडी मदद करो, सो दैट साडा प्लान साडे प्लान ना हुण तुहाडे हो, हालेलुया। अगे की लिखा, कहिंदा योर प्लान्स विल बी एस्टैबलिश्ड, स्थिर होणगे, एस्टैबलिश वर्ड जिहड़ा यूनानी भाषा च मतलब निकलदा कुम, के यू एम वर्ड आंदा कुम, ओदा मतलब टू बी फर्म, टू बी स्टेबल, कहिंदा अपने कम्मां नू परमेश्वर वाल रोल अवे कर दे, अपने प्लैनस नू परमेश्वर नू दे दे, तुहाडे प्लैनस विच तुहाडा बिजनेस अचीवमेंट, तुहाडी तुहाडा कोई भी प्रोडक्ट आ काम दा, तुहाडी प्लैन या परपस आ प्रभु नू दे दे। एंड दे विच लिखा कहिंदा विल बी एस्टैबलिश, उत्थे वर्ड आंदा कुम, मतलब फर्म, तुहाडे एस्टैबलिशमेंट करूगा, कहिंदा तुहाडे कम्मां नू फर्म करूगा, फर्म होण दा मतलब जिहड़ी चीज़ कदी हिलदी नहीं, टू बी स्टेबल मतलब इधर उधर डोलूंगे नहीं, स्टेबल रहोगे तुसी, हालेलुया। सो नाउ तुहाडा परमेश्वर दे अगे काम की आ प्रार्थना करना, दूजा काम की आ जो तुसी स्टार्ट कर रहे प्रभु नू देना रोल वे, तीजा काम तुहाडा की आ विश्वास रखना कि परमेश्वर आई गिव इट टू यू एंड परमेश्वर की करूगा, तुहानू स्टेबल करूगा, तुहानू फर्म करूगा, हालेलुया। यीशु मसीह ने कहा कि जिहड़ा जिहड़ा घर चट्टान ते बणिया कदी वी ढहंदा नहीं आ, वट इज़ मीन बाय, कहिंदा ओ घर जिहड़ा जिहड़े तुसी वचन नू सुणदे आ ते इहते चलदे आ, उहने ओह गल नहीं कही जिहड़ा वचन नू सुण के मुड़ के भुल गया, फॉरगेट इट, के ओके यू नो लेट्स सी मे बी नो, कहिंदा जिन्ने सुणिया उहते काम कीता, आपां वचन नू सुणन वाले नहीं आ, वी आर द डूअर्स, असीं वचन नू करन वाले आ, प्रैक्टिस करन वाले, चलन वाले आ। उदों मैं जदों प्रॉफसी कर रहा सी, पवित्र आत्मा ने कहा कि किसी का सिर दुखदा, एंड मैं जो प्रॉफसी कर रहा तो पवित्र आत्मा ने इदा कहा, मैं कहा चैक करो अपने आप को, अपने सिर को चैक करो सिस्टर, का उस वेले मैसेज आया विद इन आफ्टर 5 मिनट्स कि मेरा सिर हुणे दुखदा सीगा एंड मेरा सिर हुणे ठीक हो गया। हाओ कि जो परमेश्वर की आत्मा तुहानू कुछ कह रहा, चैक करो, प्रैक्टिस करो, उन्हू कम करो, उसके एक्ट करो, तुहाडी जिंदगी दे विच कम हो जाता, हालेलुया। मैं किसी सुन रहा सीगा मैन ऑफ गॉड, उन्होंने एक बड़ी सोहनी गल दसी, कहिंदे उस बंदे दा फेथ भी नहीं सीगा, उस जदों उन्होंने कितने कितने गए है ना मीटिंग दे विच ते प्रीच कर रहे, उन्होंने बाद प्रोफेसी की कि परमेश्वर तुहानू वधाउण जा रहा, तुहाडे कम्मां नू ब्लैस करन जा रहा, वह बंदे दा पोल्ट्री दा कोई काम सीगा है ना, जिदा मुर्गी खाना हुंदा ते उहनू एग्ज नहीं सी आ रहे, आंडे नहीं मुर्गियां दे रही, इन्ने उहदा काम बिजनेस लो सीगा। जदों प्रोफेसी होई बंदा उठिया, उठ के चल गया अपने फार्म, चर्च चों उठ के चल गया, उहदी वाइफ कहिंदी कित्थे जा रहा तू, कहिंदा मैं जा रहा अपने फार्म दे विच देखण, ओह सनलापी कहिंदी हसी जावे उत्ते कि की कुछ नहीं होने वाला, तू कित्थे चलना, इत्थे बह जा है ना। उह जदों गया उहनू विश्वास नहीं सीगा कि मैं उत्थे कुछ हो जाणा, पर उहने की कीता, एक्ट कीता, कम कीता उहदे उत्ते जो उहनू कहा गया सीगा। जदों गया
ਉਹਨੇ ਜਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਐਗਸ ਦੇਖੇ, ਮੁਰਗੀਆਂ ਨੇ ਆਂਡੇ ਦਿੱਤੇ ਹੋਏ ਸੀ। ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਇੰਨਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਇੰਨਾ ਸ਼ੌਕਡ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਦੋਂ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਉਹਦੀ ਵਾਈਫ ਹੱਸ ਰਹੀ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਵਾਈਫ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਉਹਨੇ, ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਵਾਈਫ ਕਹਿੰਦੀ ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਗਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਣ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛੇ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋਇਆ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਆਤਮਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਕਹਿੰਦਾ, ਮੇਕ ਸ਼ੋਰ ਤੁਸੀਂ ਉੱਤੇ ਐਕਟ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰੋ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਆ। ਜੋ ਪਲੈਨ ਤੁਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਲੈਨਸ ਆ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਦਿਓ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਜੀ ਓਕੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਾਂ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ ਇਹਨੂੰ। ਦੈਟਸ ਆਲ ਯੂ ਗਾਟ ਟੂ ਡੂ, ਇਹੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਆ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਰੋਲ ਅਵੇ, ਲਾਰਡ ਆਈ ਗਿਵ ਇਟ ਟੂ ਯੂ। ਸਮਝੇ? ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵਚਨ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਫਿਰ ਜਰਮਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੇ ਆਪਾਂ। ਯਰਮਿਆ ਚੈਪਟਰ ਨੰਬਰ 29 ਉਹਦੀ ਵਰਸ ਨੰਬਰ 11, ਆਪਾਂ 12 ਪੜ੍ਹੀ ਸੀ, ਹੁਣ 11 ਪੜ੍ਹਾਂਗੇ। ਸੋ ਮੈਂ 12 ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ। ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰਨੀ, ਦੂਜਾ ਰਿਵਾਈਜ਼ ਕਰਾਉਣਾ, ਦੂਜਾ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਕੀ ਆ, ਆਪਣੇ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਰੋਲ ਅਵੇ ਕਰ ਦੇਣਾ ਪ੍ਰਭੂ ਵੱਲ। ਤੀਜਾ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਕੀ ਆ ਕਿ ਆਪਣੇ ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ, ਤੁਹਾਡੇ ਮਿਹਨਤ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮਾਂ ਨੂੰ, ਤੁਹਾਡੀ ਜੋਬ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਰਦੇ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਆ, ਕੁਛ ਵੀ ਆ, ਪ੍ਰਭੂ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇਣਾ। ਚੌਥਾ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪਲੈਨਸ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਪਲੈਨਸ ਆ, ਅਤੇ ਪ੍ਰਭੂ ਕੀ ਕਰੂਗਾ, ਪੰਜਵੇਂ ਨੰਬਰ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕੀ ਕਰੂਗਾ, ਸਟੇਬਲ ਕਰੂਗਾ, ਤਕੜਿਆਂ ਕਰੂਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪਲੈਨਸ ਨੂੰ, ਉਹਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰੂਗਾ, ਹਿੱਲਣ ਨਹੀਂ ਦੇਊਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਆਲਰਾਈਟ, ਲੈਟਸ ਗੋ। ਯਰਮਿਆ ਚੈਪਟਰ ਨੰਬਰ 29 ਵਰਸ ਨੰਬਰ 11, ਯਰਮਿਆ 29 ਚੈਪਟਰ ਨੰਬਰ 29 ਉਹਦੀ 11 ਨੰਬਰ ਆਇਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਫੋਰ ਆਈ ਨੋ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਰਾਖਾ ਚੀਜ਼ ਆ ਵੀ ਨਾ ਹੋ। ਹੁਣ ਆਈ ਫੋਰ ਆਈ ਨੋ ਦਾ ਮਤਲਬ, ਉੱਥੇ ਵਰਡ ਆਉਂਦਾ ਯਾਡਾ, YADAH, ਯਾਡਾ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ, ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆ, ਆਈ ਪਰਸੀਵ, ਮਤਲਬ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਆ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਰਾਈਟ, ਐਂਡ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਐਂਡ ਉਹ ਕੀ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਅੱਗੇ ਕੀ ਲਿਖਿਆ, ਦੈਟ ਆਈ ਦ ਥੋਟਸ, ਥੋਟਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਪਲੈਨ ਜਿਹੜੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਰੱਖੇ ਆ, ਦ ਪਲੈਨਸ ਦੈਟ ਆਈ ਥਿੰਕ ਟੂਵਰਡ ਯੂ, ਥਿੰਕ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸੋਚਣਾ, ਰੱਖਣਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਆ ਜਿਹੜੇ ਪਲੈਨਸ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਲਈ ਰੱਖੇ ਆ। ਅੱਗੇ ਕੀ ਲਿਖਿਆ, ਸੇਥ ਦ ਲੋਰਡ ਥੋਟਸ ਆਫ ਪੀਸ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਾਲੇ ਪਲੈਨਸ, ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਾਲੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਥੋਟਸ। ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਾ ਮਤਲਬ ਸ਼ਾਲੋਮ, ਜਿਹਨੂੰ ਯੂਨਾਨੀ ਭਾਸ਼ਾ ਸ਼ਾਲੋਮ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਐਂਡ ਨੋਟ ਆਫ ਇਵਲ ਟੂ ਗਿਵ ਯੂ ਐਂਡ ਟੂ ਗਿਵ ਯੂ ਐਨ ਐਕਸਪੈਕਟਡ। ਕਹਿੰਦਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਜਿਹੜੇ ਪਲੈਨਸ ਤੇਰੇ ਲਈ ਸੋਚੇ ਆ, ਉਹ ਤੇਰੀ ਭਲਾਈ ਦੇ ਲਈ ਆ, ਉਹ ਤੇਰੀ ਬੁਰਾਈ ਦੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਆ, ਤਾਂ ਕਿ ਐਂਡ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਉਹ ਦੇ ਸਕਾਂ ਜੋ ਤੂੰ ਮੰਗਦਾ ਆ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਇੱਥੇ ਕਹਿਣਾ ਮਤਲਬ ਫੋਰ ਆਈ ਨੋ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਉਹਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕੁ ਛੋਟਾ ਸਮਝ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਭੂ ਸੁੱਤਾ ਆ ਕਰੇ। ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਇੱਥੇ ਦੁਵਿਧਾ 'ਚ ਫਸੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਾਡਾ। ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ, ਬਿਸ਼ਮ ਜੀ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ, ਇਟ ਇਜ਼ ਫਿਨਿਸ਼, ਉਹਨੇ ਕ੍ਰੂਸ 'ਤੇ ਕਿਹਾ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ। ਕੰਮ ਕਿਹਦਾ ਹੁਣ, ਤੁਹਾਡਾ, ਕੀ ਕਰਨ ਦਾ, ਆਪਣੇ ਪਲੈਨਸ ਨੂੰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਕਮਿਟ ਕਰਨ ਦਾ। ਵਾਪਸ ਜੋ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰੋ, ਗਿਵ ਇਟ ਟੂ ਲੋਰਡ, ਦੈਟਸ ਆਲ ਯੂ ਗੈਟ ਡੂ, ਇਹੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕੰਮ ਆ ਕਰਨ ਦਾ। ਐਂਡ ਵਚਨ ਵਿੱਚ ਕੀ ਲਿਖਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਪਲੈਨਸ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਲਈ ਸੋਚੇ ਆ, ਤੇਰੀ ਭਲਾਈ ਦੇ ਲਈ ਆ, ਨਾ ਕਿ ਤੇਰੀ ਬੁਲਾਈ ਦੇ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ, ਤੇਰੀ ਭਲਾਈ ਦੇ ਲਈ ਆ, ਫੋਰ ਯੂ, ਇਟ ਇਜ਼ ਫੋਰ ਯੂ, ਤੇਰੀ ਭਲਾਈ ਦੇ ਲਈ। ਐਂਡ ਐਂਡ ਤੇ ਲਿਖਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਤੇਰਾ ਐਕਸਪੈਕਟਡ, ਮਤਲਬ ਜੋ ਤੇਰੀ ਇੱਛਾ ਆ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦਵਾਂ। ਐਕਸਪੈਕਟਡ ਵਰਡ ਆਉਂਦਾ ਉੱਥੇ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਟਿਕੂਆ, TIQUAH, ਟਿਕੂਆ, ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੋਪ, ਥਿੰਗਸ ਹੋਪ ਓਵਰ, ਮਤਲਬ ਜਿਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਛਾ ਰੱਖੀ ਆ, ਜਿਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਆਸ ਰੱਖੀ ਆ ਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮੈਨੂੰ ਦਊਗਾ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਸੋ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਪਲੈਨਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਰੱਖੇ ਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਭਲਾਈ ਦੇ ਲਈ ਆ। ਸੋ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਪਲੈਨਸ 'ਤੇ ਯਕੀਨ ਕਰਨਾ, ਪਲੈਨ ਬੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ ਕਦੀ ਵੀ। ਸਮਝ ਰਹੇ? ਕਦੀ ਵੀ ਦੇਖੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ, ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ, ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਬੇਬੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਠੀਕ ਆ, ਐਂਡ ਉਹ ਬੇਬੀ ਲਈ ਗਏ, ਠੀਕ ਆ, ਐਂਡ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਬੀ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਕਨਸੀਵ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਐਂਡ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਲੈਨ ਬੀ ਕੀ ਆ, ਓਕੇ ਵਿਲ ਗੋ ਟੂ ਡਾਕਟਰ, ਓਕੇ, ਸੋ ਦੇ ਵੈਂਟ ਟੂ ਡਾਕਟਰ, ਐਂਡ ਡਾਕਟਰਸ ਕਹਿੰਦੇ ਨੋ ਨੋ, ਨਥਿੰਗ ਨਥਿੰਗ ਇਜ਼ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਹੈਪਨ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪਲੈਨ ਫਿਰ ਬੀ ਕੀ ਆ, ਮੈਡੀਸਿਨਸ, ਓਪਰੇਸ਼ਨ, ਆਲ ਦੈਟ ਸਟਫ। ਬਟ ਜਦਕਿ ਪਲੈਨ ਕੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਵਿਲ ਗੋ ਟੂ ਲੋਰਡ ਐਂਡ ਆਸਕ ਹਿਮ, ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਾਂਗੇ, ਐਂਡ ਉਹ ਸਾਡੀ ਬਲੈਸਿੰਗ ਸਾਨੂੰ ਦਊਗਾ। ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਡਾਕਟਰਸ ਗਲਤ ਆ, ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਡਾਕਟਰਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਆ, ਬਟ ਇਟਸ ਆਲ ਅਬਾਊਟ ਯੂਅਰ ਫੇਥ। ਐਂਡ ਡਾਕਟਰਸ ਕੋਲ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਯੂ ਨੋ, ਟੂ ਗੈਟ ਟੈਸਟਡ, ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਇੱਦਾਂ ਹੋ ਰਿਹਾ।
पर प्लैन बी ए ना हो कि शायद जिदा डॉक्टर ने कहा उदा ही होना है। डॉक्टर से भी कह दूंगे नो ते बेबी नहीं होना कभी, पर मेरा यसू कभी नहीं कहूगा कि तहु ये नहीं होना। मेरे यसू लिए कुछ भी औखा नहीं है, मैं तुम्हें कहना चाहना हले लू ही आ। सो इस करके असं असफल उदो होंने अपनी जिंदगी जो असं कोई प्लैन रखते हैं एंड बाद असं प्लैन बी समझ लें मगर कि ओके जे ए ना होया तो मैं ये करूँगा, तो करके असं पिछे रह जाने अपनी जिंदगी अगे नहीं बढ़ पाने। हले लू आ। हाउ मैनी यू अंडरसटैंड, किन्ने समझ रहे मैसेज करके दसो ताकि मैं पता हो कि तुम मेरे ना। आप अगे पढ़ा कहौतों के प्रोवर्ब्स चैप्टर नंबर 3 उसकी वर्स नंबर 5, कहौतों चैप्टर नंबर 3 उसकी आयत नंबर 5 ते 6 पढ़नी मैं तुहाडे नाल। लेट्स गो। उत्थे लिखिया उत्थे वर्ड आंदा, पहले मैं तुहानू हिंदी च पढ़ के दसदा मैं की पढ़ना चाह रहा तुहाडे नाल। हालेलुया हालेलुया। के कहौतों 3:5, अपने पूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रख, तो अपनी समझ पर भरोसा मत रख, उनको तू अपने सब कामों में याद रख, उसको अपने सब कामों में याद रख, वही तेरी सब राहों को सीधी करेगा। हालेलुया। कहिंदा परमेश्वर ते भरोसा रख, उदे सब कामां च अपने सब कामां च उनू याद रख, कहिंदा ओ तेनू ब्लैस करूगा। इत्थे की लिखिया होंदा इंग्लिश दे विच आप पढ़दे हां, कहिंदा ट्रस्ट, पहला वर्ड आंदा ट्रस्ट। ट्रस्ट नू जदों यूनानी भाषा देखदे हां बैथैक BATACH, ट्रस्ट ते फेथ विच फर्क आ। ओके, फेथ मतलब फेथ होना कि भावें मैनू पता ये काम हो नहीं होना, मैनू पता ये होगा। ट्रस्ट का मतलब कॉन्फिडेंस होना कि जस्ट आई नो। फॉर एग्जाम्पल मैं तुम्हें एग्जाम्पल दिना कि कोई अनबिलीवर आ, उन्हू प्रभु ते विश्वास नहीं आ, नेचा नहीं आ, फेथ नहीं आ, पर उन्हू विश्वास आ, बिलीव आ। बिलीव ते फेथ विच फर्क आ, ध्यान कन्फ्यूज नहीं होना। सो बंदे नू फेथ आ, जिहड़ा बिलीवर है उन्हू फेथ आ, पर जिहड़ा नॉन बिलीवर है उन्हू विश्वास, उन्हू सिर्फ बिलीव आ कि शायद हो सकता। सो फेथ का मतलब तुहानू पता भावें नहीं भी कोई कवे नहीं होना, पर तुहाडा विश्वास का नेचर का मतलब फेथ मतलब होना ही होना। तो बिलीव का मतलब कि शायद हो जाए, बट आई बिलीव, आई जस्ट यू नो मे बी। सो समझ रहे, कहने का मतलब आई ट्रस्ट, मैनू कॉन्फिडेंस आ। कहिंदा ट्रस्ट रख, कॉन्फिडेंस रख परमेश्वर ते। अगे की लिखिया, इन द लॉर्ड विद ऑल दाइन हार्ट। विद ऑल दाइन हार्ट का एक वर्ड निकलता यूनानी भाषा, उहदा मतलब लैव, LAV लैव, जिहदा मतलब निकलता अंडरस्टैंडिंग, कि अपनी समझ, अपनी समझ ते नहीं परमेश्वर की समझ ते। कहिंदा परमेश्वर के उत्ते विश्वास रखो, दी समझ दे, उदे उत्ते फेथ रखो, दी विजडम ते। हुण विजडम कौन आ? यीशु मसीह, ठीक है। उदी बुद्ध ते विश्वास रखना। हुण देखो फॉर एग्जाम्पल डॉक्टर्स ने कहता तुहाडी ए ट्यूब तुहाडी खराब हो गई आ, जो तुहाडे यूट्रस दे विच रसौली आ। हुण परमेश्वर की विजडम की आ? ही कैन टेक इट आउट। वह तो वो डॉक्टरां दा भी डॉक्टर आ, उस चीज़ नूं बाहर कढ सकदा, तुहाडी वो गुजियां मुसीबतां नूं भी सोल्व कर सकदा। सो कहण दा मतलब परमेश्वर की अंडरसटैंडिंग ते, उदी विजडम ते विश्वास रखना, परमेश्वर दे उत्ते विश्वास रखना अपनी पूरी समझ दे नाल, पूरे दिल तो कि लॉर्ड आई नो यू गॉड इट, यू गोना डू इट, आई नो दैट्स इट। एंड अगे की लिखा, एंड लीन नॉट अपॉन योर ओन अंडरस्टैंडिंग, अपनी समझ ते निर्भर नहीं होना। अगे लिखा 6 आयत विच, इन ऑल दाई वेज, सारे राहां दे विच, उत्ते वर्ड निकलता डेविक, DEVEK, ऑल दाई वे, सारे रास्तों का मतलब डेवेक, डेवेक का मतलब जर्नी, डायरेक्शन, कोर्स ऑफ लाइफ, मतलब फिगरेटिव की गल कही, कोर्स ऑफ लाइफ मतलब कि तुहाडी जिंदगी दे हर एक रास्तों, डायरेक्शन दे विच, जर्नीज दे विच परमेश्वर नूं लभना, परमेश्वर नूं अपने रास्ते देना कि लॉर्ड आई एम गोइंग दिस वे हैल्प मी आउट, लॉर्ड आई एम गोइंग दिस वे हैल्प मी आउट। हाउ मैनी ऑफ यू अंडरस्टैंड, किन्ना नूं समझ आ रही? सो की परमेश्वर वचन कहता कि अपने सारे रास्तों च, मतलब अपनी सारी जर्नी दे विच, अपनी सारिया डायरेक्शन दे विच परमेश्वर नूं उत्ते, परमेश्वर दे उत्ते निर्भर होना, अपने प्लैन नूं रख के नहीं चलना, परमेश्वर दे प्लैन नूं अगे रख के चलना। हालेलुया। अगे मैं तुहानूं पढ़न जा रहा जिथे की लिखा, कहिंदा एक्नॉलेज हिम ही शैल डायरेक्ट, कहिंदा उहनूं याद रख, उहनूं समझ। हुण देखो कई वारी एक्नॉलेज हिम दा मतलब उहनूं समझना कि परमेश्वर इस सिचुएशन दे विच आ, मेरा परमेश्वर इस सिचुएशन दे विच इह काम नूं कर रहा। मैं तुहानूं एग्जाम्पल दिंदा, हुण देखो
मैं स्कैजूल मैं काम जिते करता है ना तो मैनू उन्हें की किया मेरे मैनेजर ने मैनू क्लोजिंग शिफ्ट बहुत देती मतलब 5 दिन सगा मेरा काम दो दिन छुट्टी होंगी ना हफ्ते 5 दिन काम तो 5 दिनों की किया 4 दिन क्लोजिंग दी एक दिन मतलब नॉर्मल शिफ्ट देती पर वह भी रात तक क्लोजिंग दे अराउंड टाइम सगा है ना तो मैं उन्होंने मैसेज कर लगा तो होली स्पिरिट ने कहा नहीं मैसेज नहीं करना तू हले सो मैं क्या ओके होली स्पिरिट नो मैं नहीं करूँगा फिर मैं एक दिन घर बैठा कल की गल एंड मैं कल उन्होंने मैसेज किया दोपहर जो मैं मीटिंग खत्म हुई मीटिंग तो बाद जो मैं तुम नो कल नहीं परसों मैं तुम लाइव सगा एंड जो मीटिंग खत्म हुई मैं बैठा सगा तो मैं बह के मैं क्या परमेश्वर कह रहा मैं क्या परमेश्वर हूँ दसो मैं की करा मैं बैठा तो परमेश्वर आत्मा की आवाज़ आई परमेश्वर आत्मा ने कहा ओके मैसेज कर दे मैं बड़ा हैरान होया मैं क्या उदन तुम पवित्र आत्मा ने मैं रोकया अज तुम मैं मैं क्या मैसेज कर फिर मैं जिदा जिदा पवित्र आत्मा ने मैं क्या मैं मैसेज टाइप किया जो मैं मैसेज टाइप किया बाद मैं जो काम से गया तो काम से जाकर उन्हें मैं स्कैजूल दिखाया एंड मैं शॉकड रह गया उन्हें एक भी दिन क्लोजिंग नहीं पाई मैं हफ्ते के एक भी दिन क्लोजिंग एक दिन क्लोजिंग आ बाकी 4 दिन दो दिन मैं ओपनिंग कर रहा मतलब मैं टाइम ना घरे आ जाना सो मैं तुम्हें क्यों दस रहा कहने का मतलब जो मैं पवित्र आत्मा ने मैं एक गल कही उस ही टाइम वो बंदा स्कैजूल बना रहा जस्ट इमेजिन जे मैं लेट हो जाता उन्हें की कहना ही सॉरी नेकवीर मैं स्कैजूल बना लिया हूँ नहीं मैं कुछ भी कर सकता जो मैं उन्होंने मैसेज किया उस वक्त पवित्र आत्मा ने कहा वो मैस उस स्कैजूल बना रहा एंड मैं हसन दिया जब मैं तुम गल कर दिया मैं इधर गल पवित्र आत्मा ने गल करके मैं हसन मैं होली स्पिरिट उन्हें कहना कि इन्हू कितना पता लग गया मैं स्कैजूल बनाना पाया एंड जो मैं काम से गया उस ही टाइम बंदा स्कैजूल बना दिया जस्ट इमेजिन दैट सो कह का मतलब परमेश्वर एक्नोलेज करना अपने रास्तों के प्लैन के परमेश्वर समझना कि पवित्र आत्मा जी तुम वेच आ तुम उस काम कर रहे हैं यू आर इन देयर जे मैं अपनी सोच के ना उदन उन्होंने मैसेज कर दिता उदन वे दिल च आना है कि यह पता नहीं मैं क्यों कह रहा उन्हें काम नहीं करना से पर कल जो मैं पवित्र आत्मा ने कहा मैसेज कर राइट दैट वेरी मूवमेंट वो बंदा काम मैसेज स्कैजूल बना रहा काम का तो मैं बड़ा हैरान होया कि हाउ इज दैट हैपन हालेलुया सो कहना मतलब एक्नोलेज करो उन्होंने समझो उन्होंने देखो अपने सारे कामों के परमेश्वर कितने आ परमेश्वर किस जगह पर काम कर रहा कि मेरी जिंदगी काम कर रहा फॉर एग्जाम्पल तुम बिजनेस कर रहे हो तुम देखो परमेश्वर किस जगह से तुम कि ब्लैस कर रहा कितने आ परमेश्वर हाउ इज ई वर्किंग पवित्र आत्मा पुछो इतने की लिखे अपनी समझ से डिपेंडिंग होना पर एक्नोलेज करना प्रभु न कि प्रभु कितने आ कि प्रभु की कर रहे हैं कि कर रहे हैं Wow, right? God is great. Laba roka tira visa. Kenda apni samay te ne depend hona, par kenda odi utte depend hona. Kenda he shall direct. Direct da matlab utte Yunani paasha de vich matlab nikalda word nikalda yashar. Y-A-S-H-A-R, yashar. Oda matlab to make straight, to make smooth lead. Kenda ki tere raste nu sadhya karuga, direct karuga. Tenu lead karuga ki tu kidhar nu chalana. Vajna chay ka vajna da. कहिंदा जदों मैं चलां तां कहिंदा परमेश्वर जे मैं खब्बे या सज्जे मुड़ लगा तू मैनू बचाना उत्थे है ना दाऊद ने साम्स दे विच लिखिया सो कहिंदा मतलब कि परमेश्वर दे आत्मा जदों असीं अगुवाई लैंदे आ उह सानूं दसदा तू किधर नूं जाणा क्योंकि परमेश्वर दा आत्मा जेंटल स्पिरिट आ उह धक्केशाही नहीं करदा तुहानूं प्यार करदा उह तुहाडी अलोवेंस नूं मंगदा उह तुहानूं तुहाडे तुहाडे वल देखदा कि कदों तुसीं उहनूं अलो करो कि तुहाडी जिंदगी च आण के काम करे हालेलुया एंड मैं अगे तां ना इक होर आ शेयर करना चाहना आखिरी आयता उस तो बाद बंद करांगे तुसी मेरा खोलो जेम्स चैप्टर नंबर 4 दी वर्स नंबर 7 यकूब 4 नंबर अध्याय दी आयत नंबर 7 लेट्स गो रीड की लिखा उथे कहदा सबमिट योरसेल्फ देयरफॉर टू गॉड रेजिस्ट द डेविल एंड ही विल फ्ली फ्रॉम यू बहुत सारी जिंदगी दे विच की हुंदा असी परमेश्वर दे उस प्लान नू समझ नहीं पांदे एंड असी अपनी ही सोच ते डिपेंड होके आपां उहदे प्लान नू खराब कर दिंदे इस करके सानू प्रेयर करन दी लोड़ा हर एक काम नू स्टार्ट करन तो पहला कि पवित्र आत्मा जी तुसी की चाहने असी की करिए पवित्र आत्मा नाल गल करो एक रिलेशनशिप दे विच आओ ओह किदा रिलेशनशिप होए कि जिन्ना तुसी बुलाने नहीं किसे नू किसे नाल गल नहीं करदे एंड तुसी कहने कि मेरी रिलेशनशिप आ उहदे नाल हालेलुया हुण किसे नाल रिलेशनशिप होवे इहदा हसबैंड वाइफ दे आपस रिलेशन आ उह आपस गल करदे इक दूजे नू दसदे पुछदे तुहाडा इह रिलेशन आ परमेश्वर दी आत्मा दे नाल हालेलुया उत्थे लिखिआ सबमिट योरसेल्फ वर्ड आता हिपोटैसो हिपोटैसो का मतलब
वर्स हैगी यकूब अध्याय 4 ओदी आयत नंबर 7, जेम्स चैप्टर नंबर 4 वर्स नंबर 7। हाइपोटेसो वर्ड आंदा सबमिट योरसेल्फ, हाइपोटेसो मतलब पुट अंडर सब्जेक्शन, अपने आप नु अग्रीमेंट दे विच लेके आना। फॉर एग्जांपल इधर तो कुछ लिखिया तुहाडे लिए कॉन्ट्रैक्ट लिखिया होया एंड थले साइन होए, जेडे बंदे ने कॉन्ट्रैक्ट दिता उन्हें विच कंडीशंस लिखिया कि तू ए काम करना तो तू ए काम करूंगा तो मैं समझ आऊंगा तू मेरे अंडर है। हुण परमेश्वर दा वचन की कहिंदा, सबमिट करो। परमेश्वर ने सानू गाइडलाइंस दित्तियां, आपां ओदे अंडर होना, ओदे विच होना। ते इहदा कहण दा मतलब की आ कि परमेश्वर दे असीं अंडर सबमिट हो गए। हालेलुया। जदों असीं परमेश्वर दे सबमिट कीता तां वचन की कहिंदा, कहिंदा जदों सबमिट करूंगा अपने आप नूं परमेश्वर दे, कहिंदा रजिस्ट कर शैतान नूं, शैतान दा सामना कर तां तूं भज जाऊगा। बहुत सारे बिलीवर्स डरदे अज कि शैतान ना आ जाए कितें, इत्थे तां नहीं हैगा, उत्थे तां नहीं हैगा। ओ तुहाडे तो डरदा फिरदा, हालेलुया रब आछीजा, ओ तुहाडे तो डरन दिया कि किते ए मेरे वाल ना आ जाए, मैं मैनू इहतों डर लगदा, इन्हें मैनू छित्र फेरना। हालेलुया। सो यू अंडरस्टैंड कि डरना नहीं है, कहिंदा उहदा सामना कर, ही विल रन अवे। कोई भी तुसीं काम करना अज तो बाद एक गल याद रखनी, परमेश्वर दे प्लैनज नूं अगे रखना। प्रेयर करनी कि पवित्र परमेश्वर तुसीं मैनूं दसो तुसीं की चाहुंदे, यू टेल मी, मैं फिर ये काम नूं करना। जो मैं इंडिया से गा, मैं आयल्स की तो मेरे बैंड नहीं आए पहली आई, मैं फिर दूजी आई आयल्स नहीं करता। मैं सोचता ही कि शायद प्रभु की यही मर्जी आ, मैं नहीं करनी आयल्स। फिर मैनू जो मेरा साढ़ा सार सेगा उन्हें मैंने इन्ना इन्ना कंपेल किया कि तू कर। मैं क्या ये मैंने कहा तो इदा कर, उन्हें अज तक किसी इन्ना कंपेल नहीं किया। हूँ टीचर, वो टीचर है ना, वो थोड़ा इदा का बंदा आ, थोड़ी एक सैल्फ रिस्पैक्ट होंगी ना बंदे की, ईगो होंगी कि मैं किसी इन्ना नहीं कहना, आऊगा पढ़ूगा जाओ, दैट्स इट। पर उस बंदे ने मैनू बिठा के कहा कि तू कर सकदा, तू कर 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 ये काम। मैं कहा ओके आई थिंक अबाउट इट। मैं गया पेपर दिता, दूजी आरी मैं प्लैन बी नहीं रखिया। मैं पहली आरी प्लैन बी रख के चलिया, जे मेरे बैंड ना आए तो मैं सो आस्ट्रेलिया चल जूंगा, क्योंकि आस्ट्रेलिया 5.5 बैंड की रिक्वायरमेंट आ, मेरे 6 बैंड आने चाहिए आ, मैं आस्ट्रेलिया चल जूंगा। मैं प्लैन बी रखिया सी, तां की होया मेरा प्लैन भी सफल नहीं होया, क्योंकि मैं प्लैन बी रख के चलिया। बट द मूवमेंट मैं क्या, परमेश्वर इस बारी मैं नहीं मेहनत करनी, मैं तेरे ते डिपेंड करदा। मेहनत चलो माड़ी मोटी जो करना चाहिए, पढ़िया मैं पढ़िया, मैं परमेश्वर नूं देता, परमेश्वर दे हत्थां च प्लैन देते, मैं गया पेपर दिता, एवरीथिंग वॉज डन एंड आई एम नाउ हेयर इन कैनेडा फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड, एंड परमेश्वर अपने कामां नूं कर रहा। हालेलुया। प्रभु मोह महान आ, उहदे काम जबरदस्त आ, वह बहुत अजीब अलग तरीके नाल काम करदा। आओ मैं तुहाडी प्रार्थना करदा। फादर इन द नेम ऑफ जीसस आई प्रे राइट नाउ, जिन्ने भी जुड़े मैं आत्मा च छूना, ब्लैस करदा इन्हां दे दिलां दे मनां नूं छूना। मैं प्रार्थना करदा प्रभु जी, वचन जिंदगी 100 गुणा फल लै के आवे, शैतान दी कोई चल चुरावे ना, ये वचन चल सकन अज तो बाद सीख सकन कि असीं प्लैन ए ते चलना जो प्रभु दा प्लैन है, बी प्लैन नूं विच नहीं रखना। असीं उह कम्मां नूं नहीं करना जिहड़े असीं सोचदे हां असीं करिए, पर उस कम्मां नूं करना जिहड़े परमेश्वर दे आ, जिहड़े प्रभु दे वल्लों। परमेश्वर मैं प्रार्थना करदा इन्हां दे कम्मां नूं स्थिर करो, स्ट्रोंग करो, अड़े ते खड़े रहण मेरे परमेश्वर। एंड मैं प्रार्थना करदा जो भी ये करन प्रभु च ब्लैस होण, प्रॉस्पर होण। इन्हां दे हत्थां दे उत्ते मैं हत्थां नूं छूना, इन्हां दे हत्थां दे ब्लैसिंग नूं बोलदा अज तों बाद, जिथे भी हत्थ लाण वो जगह वो चीज़ां ब्लैस हो जाण एंड वो कम दे विच बरकत आए। धन्नवाद करदा प्रभु तू प्रार्थना नूं सुणिया, यीशु दे नाम च असीं मंगदे हां, आमेन। गॉड ब्लैस यू ऑल। एंड मेरा विश्वास है प्रभु ने तुहानूं वचन दे राहीं गल कीती है, तुहानूं सिखाया, एंड परमेश्वर तुहाडे नाल है हमेशा। प्रभु दे विच खुश रहो, बने रहो, ते थैंक यू तुसीं जिन्ने भी मेरे लिए प्रेयर्स करदे आ, मैं तुहाडा बहुत थैंक्स करदा। मैनूं अपने प्रेयर्स दे विच याद रखो, इदां ही प्रभु तुहाडे नाल आ, प्रभु तुहानूं बहुत प्यार करदे आ, कदी भी निराश नहीं होना कदी। चलो आई अंडरस्टैंड असीं कई वारी चीज़ां आ जांदियां लाइफ दे विच, बट एक गल याद रखो परमेश्वर हमेशा तुहाडे नाल आ। कदी भी कोई प्रॉब्लम आउंदी किसी दे टेंशन लैण दी बजाय पवित्र आत्मा नूं बोलो, पवित्र आत्मा जी तुसीं मैनूं दसो मैनूं की करना चाहिए इहदे विच, ठीक है। सो गॉड ब्लैस यू ऑल, एंड मैं तुहानूं सारिआं नूं बहुत प्यार करदा, सब तो वड्डी गल प्रभु तुहानूं बहुत प्यार करदे आ। गॉड ब्लैस यू। मैं फिर प्रभु दा वचन लैके मिलूंगा, एंड बहुत सारे ने मैसेजेस आए आ, मेरी कोशिश आ मैं अज तुहाडे रिप्लाई करा, मैं मैसेज तुहाडे देखूंगा, चैक करूंगा, रिप्लाई करूंगा, मैं प्रेयर भी करूंगा। प्रभु तुहाडे नाल आ, प्रभु तुहानूं जाणदा। गॉड ब्लैस यू ऑल, आमेन।